कितने मज़े से सो रही है खराटे मार मार के। लोग सोचते हैं कि इंसान ही खराटे मारते हैं। ये देखिए बिल्ली के खराटे सुनिए। बिल्ली कितनी जोर से खराटे मारती है, ये देखिए, वो भी इंसानों की तरह। पहली बार सुना होगा बिल्लियों को खराटे मारते हुए। ये देखिए, और कितनी ज़ोर ज़ोर से खराटे मार के सो रही है। कितनी देर से सो रही है खराटे मारते हुए? 1 घंटे से। देखो 1 घंटे से ऊपर हो गया खराटे मारते सोते हुए। ये देखिए मज़े से आरामदायक बेड में सोते हुए बिल्ली और खराटे मारते हुए।